हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल स्टार इन द वर्ल्ड। आप देख रहे हो, हम अभी जाएंगे अंदर, घुसेंगे। चिड़ियाघर है, वहाँ पे छोटा छोटा जो बच्चा होगा आप लोग को दिखाएंगे। और हम अंदर अभी घुसेंगे, हम 2 जन घुसेंगे और विवेक भाई भी घुसेंगे, क्योंकि बहुत दिन के बाद आए हैं इस तरफ घूमने। हम जाएंगे अंदर, आप लोग को दिखाएंगे। चलो आग बजी यहाँ से, किस तरफ से? यहाँ से चलो, इधर से घुसेंगे। अरे दौड़ दो, कुछ नहीं होगा। चलो चलो चलो, आओ, कुछ नहीं होगा। चलो आप फंस जाओ। चलो अंदर खींच रहे हैं नदी, आप लोग देखोगे यार, बहुत खतरनाक डर लग रहा है, क्योंकि जैसा दिख रहा है मत कहो। अरे यार कहाँ पे था वो? किस तरह? बोलो तो सही, कहाँ पे था वो? हाँ वहाँ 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 दिखाई नहीं दे रहा है। सीधा सीधा सीधा। आप ढूंढो ना मामा। हाँ, ढूंढना पड़ेगा ना। ढूंढना तो पड़ेगा। आए तो है, कुछ लेके ही जाएंगे। मैं इसके ऊपर चढ़ जाता हूँ। वहीं पे तो होना चाहिए था इसकी, तो दिखाई नहीं दे रहा है। आगे आगे चल। अरे यार, अभी कैसे से उसको ढूंढेंगे? कहाँ चला गया वो? यहाँ से तो गया था ना। ढूंढेंगे तो उसका वो घर देखो, पूरे में तो कुछ हुआ। ये क्या है? अलावा निकल था आउट। मामा एक जगह पे मत रुको यार। कुछ होता है क्या? पता नहीं क्या आपको। चलो जल्दी चलो आके। ओ मामा, कमाल है कमाल है। क्या हुआ? अंधे यार, मैं उसको ये कर दिया। दिखा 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 गाइस, ओ भाई, ओ भाई, काम से गया। रुको रुको, कुछ नहीं होगा। मैं हूँ, वो गिर जाएगा। उसको सेफ जगह में रख देता हूँ पहले। गिर गया तो उसका मम्मी मुझे चिल्लाएगी। हाँ, अभी कुछ नहीं होगा। हो तेरी, आप लोग देख सकते हो, वो चिड़िया का घर ये है, पर इसमें जो अंडे हैं, पर वो अभी यहीं से उसका माँ उड़ के वहाँ पे गया था, तो अभी तो बच्चे नहीं हुए। उसका ही अंडा है ये। आगे आगे चल। आगे जाएंगे, ये तो गिर जाएगा अच्छे से। हाँ हाँ, देखते वो गिर ना जाए। जल्दी जल्दी। नहीं है मामा वहाँ पे। आगे आगे चल जल्दी यार डर लगता है।
इस तरफ से निकल जाएंगे क्या? नहीं नहीं, अभी जाना है ना। ओ भाई ये चुभ रहा है ना, दर्द हो रहा है। पैर में ये पत्ता कट रहा है, बहुत ज़्यादा गर्म है। रुको थोड़ा, हम अच्छे से रास्ता ढूंढ लेते हैं, फिर जाएंगे अंदर, हम बाहर जाएंगे अभी। थोड़ी देर हम पहुंच गए बाहर। तो गाइस हम गए थे, उसका बच्चा होता तो अच्छा ही होता, आप लोग को दिखा दे, पर उसका जो अंडा था हम दिखाएंगे, और 1 मंथ के बाद आपको दिखाएंगे। उसका बच्चा होगा तो आप लोग को दिखाएंगे ज़रूर। ये पार्ट 1 है, पार्ट 2 पे आपको दिखाएंगे श्योर, उसका बच्चा होगा। और आप लोग को ऐसे ही आएंगे, अंदर घुसेंगे और आप लोग को दिखाएंगे। चलो, जो मेरे वीडियो देखते हो सब लोग लाइक और सब्सक्राइब कर देना, और बेल आइकन दबाने का भूलना ना। चलो ठीक है, रहते हैं।